हमारे पास 3 डिफरेंट प्राइस के फायर बॉम्ब है और आज इसका हम साउंड टेस्ट करने वाले हैं। ये है 10 वाला। आज इसका साउंड टेस्ट करते हैं। चलो। अभी देखिए, ये है 15 वाला। इसका साउंड चेक करते हैं। मजा नहीं आ रहा। ये है 40 का। इसका साउंड चेक करते हैं। चलो। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। मजा आया।